हेलो दोस्तों, क्या आप जानते हैं सबसे पहले दुनिया में हवाई जहाज कहाँ उड़ाई गई थी और कौन से वैज्ञानिक ने कहाँ पहली बनाई थी? चलिए हम इसके बारे में जान लेते हैं। दिस इज कैलाश क्रिया में स्वागत है। दोस्तों, दुनिया में सबसे पहले बार हवाई जहाज उड़ाने का सपना एक भारतीय वैज्ञानिक ने सन 1895 में देखा था, जिन्होंने वेदों की मदद से एक विमान को बनाया। जी, मैं बात कर रहा हूँ शिवकार बापू जी तलपड़े की, जिन्होंने राइट ब्रदर ने 8 साल पहले ही बनाया था। तो दोस्तों, यह एक भारतीय था जो सबसे पहले हेलीकॉप्टर या हवाई जहाज बनाया था।